नमस्कार, मैं कुसुम प्रसाद आप सभी का स्वागत करती हूँ ई विद्या चैनल नंबर 10 पर। तो स्टूडेंट्स, हमारा जो ये सत्र है ये कक्षा 10 के विद्यार्थियों के लिए मैथमेटिक्स का है। और आज मैथमेटिक्स में आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, क्या जानने वाले हैं, वो है रियल नंबर्स पार्ट 2 है ये। और इसे पढ़ाने के लिए हमारे साथ ऑनलाइन माध्यम से मैम भी जुड़ गई हैं। मैम का नाम है मिस सविता ग्राक। मैम, मैम आपका बहुत बहुत स्वागत है इस सत्र में। नमस्कार जी। कुसुम जी नमस्कार, और हमारे सभी दर्शकों को भी नमस्कार। जी मैम, मैम है टीचर गीता निकेतन आवासीय विद्यालय कुरुक्षेत्र से। तो स्टूडेंट्स आपको बताएंगी मैम इस चैप्टर के बारे में विस्तार से, लेकिन उससे पहले हम बता देते हैं हमारे विभिन्न माध्यम किस तरह से आप अपनी प्रतिक्रियाएं, अपने फीडबैक हम तक पहुंचा सकते हैं। तो आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे फ़ोन नंबर पे 8800440559 पर, और हमारा ईमेल आईडी है dth.class10@cit.nic.in पर। और इस सत्र को शुरू करने से पहले हम बता देते हैं हमारी एक बहुत महत्वपूर्ण अनाउंसमेंट G20 से रिलेटेड। वी आर प्राउड दैट इंडिया अज्यूम द G20 प्रेसिडेंसी एंड विल कन्वीन द G20 लीडर्स समिट फॉर द फर्स्ट टाइम इन द कंट्री इन 2023। A nation deeply committed to democracy and multilateralism, India's G20 presidency would be a watershed moment in her history as it seeks to play a very important role by finding pragmatic global solution for the well-being of all, and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam, or the world is one family. तो आइए शुरुआत करते हैं, आगाज करते हैं सत्र का और रुख करते हैं सविता मैम की तरफ। जी मैम। जी, तो कुसुम जी हमारा टॉपिक है रियल नंबर्स, और जैसा कि आपने कहा दैट इट इज पार्ट 2। पार्ट 1 अबाउट रियल नंबर्स हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं विद आवर स्टूडेंट्स, एंड व्हाट डू यू मीन बाय रियल नंबर्स, लेट अस वंस अगेन रिकॉल द सेम एंड देन वी विल प्रोसीड अहेड। रियल नंबर्स आर द नंबर्स व्हिच वी कैन से इज द कॉम्बिनेशन ऑफ नेचुरल नंबर्स, अनडाउटेडली होल नंबर्स, इंटीजर्स, रेशनल्स एज वेल एज irrational numbers, and in short हम बोल सकते हैं कि real numbers is the combination of rational numbers and irrational numbers, क्योंकि जितने भी natural numbers हैं वो सभी rational होते हैं, जितने भी whole numbers हैं वो सभी undoubtedly हमारे rational होते हैं, जितने भी integers हैं those are also rationals. So हमने अपने previous session में जो जो topics discuss किए, let us discuss those all once again. We have discussed about real numbers, we have discussed about natural numbers which are starting from 1, whole numbers starting from 0, and integers have no bar, all the negative, all the positive complete numbers are known as integers. Now let us discuss about the rational numbers. Hamare viewers ne last class mein padha hai that all the numbers which can be written in the form of p by q, jahan par denominator 0 nahi ho sakta, and it is a must that p and q both are integers. Okay, after that they have also studied about the concept of irrational numbers like root 2, root 3, root 5. These all numbers are irrational. We have discussed about even numbers, odd numbers, prime numbers, composite and co-prime numbers. After that they have studied for the very first time in their class 10 what do we mean by fundamental theorem of arithmetic. कहीं ना कहीं वो factors निकालना जानते थे, उन्हें knowledge थी, but उन्हें ये नहीं पता था कि that this is fundamental theorem of arithmetic. यहाँ एक chart की help से हम वापस देख सकते हैं, अगर हमें number system को समझना है तो all the natural numbers are whole numbers, all the whole numbers are integers, all the integers are rationals, all rational numbers are real numbers, and the combination of rationals as well as irrationals इसे हम बोलते हैं real numbers. और इससे भी आगे जो हमारे viewers अपनी next class में पढ़ेंगे that real numbers and imaginary numbers, इन दोनों numbers का जब हम combination करते हैं those numbers are known as complex numbers. So this is all about the numbers for our students. Now let us discuss once again fundamental theorem of arithmetic. Dear viewers, in our previous session we have studied about fundamental theorem, how can we apply the same for solving different type of questions, and we have also discussed
थ्योरम्स फ्रॉम दिस चैप्टर। अगर आपको सेम कॉन्सेप्ट सेम टॉपिक रिवाइज करना है तो आप जरूर यूट्यूब ऑफिशियल चैनल NCERT ऑफिशियल पर जाकर एक बार रिवाइज कर सकते हैं। नाउ लेट अस प्रोसीड अहेड। क्या कहते हैं हम फंडामेंटल थ्योरम के बारे में, क्या बात कर सकते हैं? इट इज एवरी कंपोजिट नंबर, कंपोजिट नंबर दैट मीन्स जिनके दो से ज्यादा फैक्टर होते हैं, उन सभी नंबर्स को आप एक्सप्रेस कर सकते हो एज द प्रोडक्ट ऑफ इट्स प्राइम्स। एज द प्रोडक्ट ऑफ इट्स प्राइम्स मीन्स मान लीजिए आपने कोई नंबर लिया 15, तो 15 का अगर आप प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं तो 3 × 5 आप 15 को लिख सकते हैं। सो इफ यू कैन राइट 15 = 3 × 5, दैट मीन्स 3 और 5 ये दोनों प्राइम फैक्टर्स हैं 15 के। फर्दर दिस फैक्टराइजेशन इज यूनिक। यूनिक मीन्स ऐसा नहीं है कि मैंने लिखा 15 = 3 × 5 और कोई स्टूडेंट लिख देगा 15 = 2 × 5 और हम बोलेंगे दिस इज ऑल्सो करेक्ट, या फिर कोई स्टूडेंट बोले कि 15 को हम 7 × 5 भी लिख सकते हैं। अगर कोई भी स्टूडेंट ऐसा बोलता है अनडाउटेडली दैट विल बी इनकरेक्ट आंसर। द करेक्ट आंसर इज ओनली दैट 3 और 5 आर द फैक्टर्स, एस्पेशली प्राइम फैक्टर्स ऑफ 15। जस्ट एंड ओनली ये एक पॉसिबिलिटी है कि आप फैक्टर्स को 3 × 5 लिखें प्रोडक्ट की फॉर्म में, या फिर 5 × 3 लिखें। दैट मीन्स ये फैक्टराइजेशन होती तो यूनिक है अपार्ट फ्रॉम द ऑर्डर इन विच द प्राइम फैक्टर्स ऑकर। आप सिर्फ ऑर्डर ऑफ प्राइम फैक्टर्स को जो है वो स्विच कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। अगर किसी नंबर की फैक्टराइजेशन में प्राइम फैक्टर्स बनाकर हम लिखते हैं 2 × 2 × 5 × 7 और कोई स्टूडेंट इसे लिख देता है इट इज अनडाउटेडली 140, कोई दूसरा स्टूडेंट इसे लिखता है 2 × 5 × 2 × 7, कोई और स्टूडेंट मेंशन करता है 5 × 2 × 7 × 2, तो इन ऑल दीज 3 केसेस आप देख पा रहे हैं 2 is twice, 2 is twice, 2 is twice, 5 और 7, दैट मीन्स फैक्टर्स बिल्कुल सेम है लेकिन उनका ऑर्डर अगर आगे पीछे करके लिख दिया इट डजंट मेक एनी डिफरेंस, दैट इज ऑल्सो करेक्ट। नाउ लेट अस डिस्कस वन मोर क्वेश्चन जो हमने प्रीवियस सेशन में डिस्कस किए उससे थोड़ा अलग क्वेश्चन है। और क्वेश्चन क्या है, चेक कीजिए दैट 6 raised to the power n कैन एंड विद द डिजिट 0 फॉर एनी नेचुरल नंबर n और नॉट। आपको चेक करना है कि क्या 6 raised to the power n इसको जब भी आप n को डिफरेंट वैल्यूज देते हैं, कोई भी नेचुरल नंबर हो सकता है n, n कैन बी 1, n कैन बी 2, 3, 4, एनी नेचुरल नंबर, तो वो आपको बोल रहा है कि आप एक बार चेक करके बताइए क्या ये एंड विद जीरो द डिजिट जीरो हो सकता है या फिर नहीं हो सकता। तो ये चेक करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, इफ आई एम राइटिंग 6 raised to the power 1 अनडाउटेडली दैट इज 6, 6 raised to the power 2 अनडाउटेडली दैट इज 36, तो वंस प्लीज डिजिट विद द हेल्प ऑफ एग्जाम्पल भी आप देख पा रहे हैं कि जीरो नहीं आना। बट हाउ यू विल प्रूव द सेम, लेट अस सी दैट। देखिए सिंपल सी बात ये है, अगर किसी भी नंबर का वंस प्लेस डिजिट जीरो होगा तो क्या होगा, 2 और 5 ये दोनों उस नंबर के फैक्टर्स होंगे ही होंगे। आपने कोई नंबर सोच लिया 20, तो वंस प्लेस डिजिट जीरो है, 20 का एक फैक्टर 2 भी है यानी 2 के टेबल पर 20 आता है और 20 का एक फैक्टर 5 भी है, तो कोई भी ऐसा नंबर जिसका वंस प्लेस डिजिट जीरो है डेफिनेटली 2 और 5 दोनों ही उसके फैक्टर्स होने चाहिए। तो हम यहाँ पर यही लिखेंगे दैट इफ दिस नंबर 6 raised to the power n एंड्स विद डिजिट जीरो, अगर ये डिजिट जीरो से एंड होता है देन डेफिनेटली 2 और 5 बोथ मस्ट बी इट्स फैक्टर्स, दोनों ही इसके फैक्टर्स होने चाहिए। अगर दोनों में से कोई एक फैक्टर है यानी कि 2 फैक्टर है लेकिन 5 नहीं है, या फिर 5 फैक्टर है लेकिन 2 नहीं है, तब भी वो नंबर 0 से एंड नहीं हो सकता। तो सिंपल सी बात है कि 6 raised to the power n के ये दोनों ही फैक्टर्स होने चाहिए क्योंकि बाय फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक अगर हम देखते हैं तो 6 raised to the power n को आप लिख पा रहे हैं 2 × 3 whole raised to the power n, यानी कि इसके जितने भी फैक्टर्स हैं
वो 2 इन 3 की फॉर्म में ही है। नो अदर नंबर कैन बी द फैक्टर ऑफ 6, क्योंकि यूनिकनेस पार्ट ऑफ फंडामेंटल थ्योरम ने हमें सिखाया है, आप मेंशन भी करेंगे अपने क्वेश्चन में, दैट बाय यूनिकनेस पार्ट ऑफ फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक 2 इन 3 कैन बी द ओनली फैक्टर्स या आर द ओनली फैक्टर्स ऑफ 6 रेज़ द पावर n। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि 2 एक फैक्टर है 6 रेज़ द पावर n का, दूसरा एक फैक्टर 3 है, बट 5 इज नॉट अ फैक्टर ऑफ 6 रेज़ द पावर n। सो व्हाट डज दैट मीन? आप साफ साफ बोलेंगे देयरफॉर 5 इज नॉट अ फैक्टर ऑफ 6 रेज़ द पावर n, और अगर 5 इसका फैक्टर नहीं है दैट मीन्स इट कैन नेवर एंड विद द डिजिट 0। तो इसी तरह से हमारे व्यूअर्स को और भी बहुत से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, लाइक प्रूव दैट 12 रेज टू द पावर n कैन नेवर एंड विद द डिजिट 0, प्रूव दैट 35 रेज टू द पावर n कैन नेवर एंड विद द डिजिट 0। फॉर ऑल दीस क्वेश्चंस द वे ऑफ अटेम्प्टिंग द क्वेश्चंस विल रिमेन सेम। आपको यही चेक करना है कि क्या 2 या 5 दोनों ही इसके फैक्टर्स हैं, इनमें से कोई एक नहीं है। नाउ लेट अस डिस्कस वन मोर कॉन्सेप्ट व्हिच इज अ वेरी वेरी इजियर टॉपिक फॉर टुडे। Find the HCF and LCM of three numbers. These three numbers are 6, 72 and 120. हमें HCF भी calculate करना है, LCM भी calculate करना है, and see the method which has been asked for, it is prime factorization method. जैसा कि हमने fundamental theorem में बात की factors की, तो prime factorization method is what? आपने 6 जो सबसे पहला number है, then 72 and then 120. इन तीनों ही नंबर्स के फैक्टराइजेशन कर लेना है। वी कैन सी दैट 2 देन 18 2 देन 9, ये कॉन्सेप्ट हमारे व्यूअर्स को बहुत छोटी क्लासेस से करना आता है, तो आपको इसी तरह से जैसे अब तक कर रहे थे ऐसे ही फैक्टराइजेशन करना है। आफ्टर फैक्टराइजेशन वी आर राइटिंग सेम दैट 6 इक्वल्स 2 इंटू 3, 72 इक्वल्स 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 3। 72 के जितने भी प्राइम फैक्टर्स हैं उन सब की प्रोडक्ट की फॉर्म में हमने 72 को मेंशन किया, एंड देन 120 इज 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 5। सो फ्रॉम हियर अगर आपको कैलकुलेट करना है एच सी एफ, दैट मीन्स हाइएस्ट कॉमन फैक्टर ऑफ ऑल दीज थ्री नंबर्स, तीनों ही नंबर्स में वो कौन सा फैक्टर है जो कॉमन आ रहा है, तो वो चेक करने के लिए आप देख सकते हैं 2 2 n 2। 2 तीनों ही नंबर्स के फैक्टर्स में इंक्लूडेड है, तो आप HCF कैलकुलेट करते हुए 2 को जरूर मेंशन करेंगे। इसी तरह से 3 3 and 3, सो 3 विल आल्सो बी देयर। एंड आफ्टर दैट आप देख सकते हैं यहाँ पर 2 है, यहाँ भी 2 है, बट 6 के फैक्टराइजेशन में और कोई एक्स्ट्रा 2 नहीं है एज इट्स फैक्टर, दैट मीन्स द HCF विल बी 6 ओनली। जितने कॉमन फैक्टर्स हैं दोज विल बी द पार्ट ऑफ द HCF। बट इफ यू हैव टू कैलकुलेट LCM, LCM कैलकुलेट करने के लिए डियर व्यूअर्स एक तरीका तो ये है कि पहले आप कॉमन फैक्टर्स लिख लें तीनों नंबर्स में से, उसके बाद आप ये सोच लें कि दो दो नंबर्स में क्या कॉमन आ रहा। और एक दूसरा मेथड है कि हम इन्हें पावर्स की फॉर्म में जितने भी फैक्टर्स हैं इनको लिख लेते हैं। आई कैन राइट इट एज 2³ × 3² फर्दर 120 के फैक्टर्स अगर आप देखते हैं आप इसे लिख सकते हैं 2³ × 3 × 5, एंड दिस इज अनडाउटेडली 2 रेज टू द पावर 1 × 3 रेज द पावर 1। अब इन तीनों फैक्टर्स में आप देखिए यहाँ पर 2 की पावर 1 है, इट इज 2³, इट इज 2³, तो जो भी हाईएस्ट पावर है ऑफ अ पर्टिकुलर फैक्टर दैट विल बी अ पार्ट ऑफ योर LCM। इसी तरह से 3² 3 एंड 3, तो तीनों में से सबसे ज्यादा पावर है 3 रेज़ द पावर 2, दैट विल बी अ पार्ट ऑफ आर LCM, एंड देन 5 इज रिमेनिंग हियर, सो 5 विल बी अ पार्ट ऑफ द LCM। एज अ रिजल्ट 8 × 9 × 5, दिस विल बी द LCM ऑफ दीज थ्री नंबर्स। दिस इज द वे ऑफ कैलकुलेटिंग LCM एंड HCF ऑफ गिवन टू नंबर्स और थ्री नंबर्स। नाउ लेट अस डिस्कस वन मोर क्वेश्चन एंड व्हाट इट इज। क्वेश्चन लगभग लगभग सेम है। फर्स्ट ही सेइंग कि प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड का यूज करते हुए HCF एंड
एचसीएफ निकालिए, इन दो नंबर्स का, वन नंबर इज 96, अदर नंबर इज 404। तो जब आप 404 के फैक्टर्स बनाते हैं, यू आर एबल टू गेट इट्स प्राइम फैक्टर्स एज 2 × 2 × 101। इसी तरह से 96 के फैक्टराइजेशन में वी हैव देन 24, देन 12, देन 6 एंड देन 2 × 3। सो 96 इक्वल्स 2 × 2 × 2 × 2 × 2 × 3। And we need to find the HCF. So what that is, HCF is undoubtedly the common factors of both, which is equals to 2 × 2, which is 4. Now he is not asking us कि आप HCF और LCM दोनों ही इकट्ठे बताइए. उसने बोला है पहले HCF calculate कीजिए and by using that, hence find LCM. By using that HCF आपको LCM calculate करना है. तो आपको एक रूल पता होना चाहिए दैट इन केस ऑफ टू नंबर्स द प्रोडक्ट ऑफ बोथ ऑफ दोज नंबर्स इक्वल्स एचसीएफ इनटू एलसीएम ऑफ दोज टू नंबर्स। सो यहां पर जो दोनों नंबर्स हैं ये कौन कौन से नंबर्स हैं, 96 एंड 404, इन दोनों ही नंबर्स का प्रोडक्ट क्या होगा, एचसीएफ इनटू एलसीएम। सो दिस इज द वे कि आपने एलसीएम निकालने के लिए डायरेक्ट प्राइम फैक्टराइजेशन को यूज नहीं किया, इवन वी हैव यूज्ड द एचसीएफ एंड बोथ ऑफ द नंबर्स। सो दिस इज 4 × 1, 4 × 2 एंड देन 4 × 4। फाइनल रिजल्ट विद द प्रोडक्ट ऑफ 24 एंड 404, दैट इज द एलसीएम ऑफ बोथ ऑफ दीज नंबर्स। डियर व्यूअर्स, इसी तरह का एक क्वेश्चन स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। व्हाट इट इज, given that HCF of two numbers, these two numbers are 306 and 657. So one number is 306, other number is 657, और इन दोनों numbers का HCF आपको given है 9. We need to find the LCM of both of these numbers. So the way for doing this is very same as we have discussed in our previous question. So I would like कि आप ये question self solve करें और हम बढ़ते हैं next question की तरफ। What it is? Prove that root 11 is irrational. हम एक तरह से कह सकते हैं कि previous session में हमने discuss किया था root 2 को कैसे irrational prove करें, root 5 को, root 3 को, या किसी भी prime number के root को आपने irrational prove करना सीखा था। तो ये उसी का ही recall है। थोड़ा सा quick इसे हम देखेंगे। हम मान लेते हैं कि root 11 इरेशनल ना होकर रेशनल है, जहां पर ए एंड बी दोनों ही क्या है, को प्राइम इंटीजर्स है। ऐसा ही हमने डिस्कस किया था। देन स्क्वायरिंग बोथ साइड्स इज प्रोवाइडिंग दैट 11 इक्वल्स ए स्क्वायर अपॉन बी स्क्वायर, वी कैन से दैट बी स्क्वायर इक्वल्स ए स्क्वायर डिवाइडेड बाय 11 फ्रॉम हियर। ड्यू टू दिस आप बोल सकते हैं कि 11 डिवाइड करता है किसको, ए स्क्वायर को। 11 एक प्राइम नंबर है, ए स्क्वायर को डिवाइड करता है, सो डेफिनेटली ए को भी डिवाइड करेगा। और अगर ये ए को भी डिवाइड करता है, यानी कि आप कह रहे हैं कि ए को 11 डिवाइड करता है, दैट मींस हम बोल सकते हैं ए इक्वल्स 11 इनटू क्यू, वेयर क्यू इज शोइंग द क्वेश्चन पार्ट। ऑलराइट, ए को 11 से डिवाइड करने पर क्वेश्चन आता है क्यू, दैट मींस ए इक्वल्स 11 क्यू आप पुट कर सकते हैं इन आर इक्वेशन नंबर 1। जैसे ही आप ए के प्लेस पर यहां 11 क्यू पुट करते हैं, आफ्टर सम स्टेप्स वी विल गेट दैट बी इज आल्सो डिविजिबल बाय 11। अब देखिए 11 ए को भी डिवाइड करता है, 11 बी को भी डिवाइड करता है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि 11 इज डिविजिबल बाय बोथ ए एंड बी। 11 divides a square, 11 divide करता है a को, 11 divide करता है b को, it means both a and b are divisible by 11। अगर दोनों ही 11 से divisible हो रहे हैं, तो आपने बिल्कुल beginning में बोला है कि ये दोनों numbers co-prime हैं। अगर दोनों 11 से divide हो रहे हैं, मतलब 11 इन दोनों का common factor है, यानी कि ये co-prime नहीं हो सकते, क्योंकि co-prime numbers वही होते हैं
जिनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर 1 हो, दैट मींस ये कोप्राइम नहीं हो सकते, दैट मींस रूट 11 जो है वो इरेशनल ही होगा, हमारी सपोजिशन जो है दैट इज अ रोंग स्टेट. यस दिस इज समहाउ अ डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन. अभी भी प्रूफ यही करना है दैट 5 माइनस 2 रूट 11 इज इरेशनल, 2 रूट 3 इज इरेशनल. ये प्रूफ करने के लिए अनडाउटेडली आप प्रूफ कर देंगे दैट रूट 3 इज इरेशनल, और रूट 3 इरेशनल होता है इस स्टेटमेंट का ही यूज होगा फॉर प्रूविंग दैट 5 माइनस 2 रूट 3 इज इरेशनल. सो हाउ डू यू स्टार्ट विद इट, लेट अस अगेन सपोज दैट 5 माइनस 2 रूट 3 इज नॉट इरेशनल बट इट इज रेशनल नंबर. तो अगर ये रेशनल नंबर है That means आप इसे सपोज कर सकते हैं टू बी सम, आप लिख सकते हैं ए बाई बी सी बाई डी, बट इम्पॉर्टेंट थिंग क्या है आपको मेंशन करना है कि डिनोमिनेटर जीरो नहीं हो सकता एंड बोथ ए एंड बी आर कोप्राइम. सेम हम यहाँ पर एज्यूम करके चलेंगे. अब देखिए मैंने आपको अभी बोला कि हमारी नॉलेज में होना चाहिए दैट रूट थ्री इज इरेशनल, तो हम क्या करेंगे रूट थ्री की वैल्यू यहां से कैलकुलेट करते हैं. कैन वी राइट दैट नेगेटिव 2 रूट 3 इक्वल्स ए अपॉन बी माइनस 5. फर्दर द वैल्यू ऑफ पॉजिटिव 2 रूट 3 इज 5 विल बिकम पॉजिटिव एंड ए अपॉन बी विल बिकम नेगेटिव, देन 2 रूट 3 इक्वल्स 5 बी माइनस ए होल डिवाइडेड बाय बी. एलसीएम आपने लिया है बी को एंड आई जस्ट सेड कि यहां से हम वैल्यू निकालेंगे किस चीज की रूट थ्री की. सो वी आर गेटिंग दैट रूट थ्री इक्वल्स 5 बी माइनस ए होल डिवाइडेड बाय 2 बी. अब देखिए बी ए 2 5 ये सभी इंटीजर्स हैं, तो इंटीजर्स को जब भी आप कोई भी ऑपरेशन लगा रहे हैं यहाँ पर प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड, तो ये जो वैल्यू आपको मिल रही है दिस इज रेशनल, मींस राइट पार्ट रेशनल है, जबकि हमने कहा कि रूट थ्री कैसा नंबर है, हम ऑलरेडी प्रूव कर चुके होंगे कि रूट थ्री कैसा नंबर है इरेशनल, और अब हम कह रहे हैं कि इरेशनल इक्वल्स टू रेशनल. सो इरेशनल नंबर कभी भी रेशनल नंबर के इक्वल नहीं हो सकता, दैट मीन्स आवर सपोजिशन इज रॉन्ग. हमने गलत सोचा था कि ये एक रेशनल नंबर भी हो सकता है, क्योंकि इरेशनल और रेशनल की इक्वालिटी इज नॉट पॉसिबल, दैट मीन्स दिस नंबर इज डेफिनेटली इरेशनल नंबर. आफ्टर डिस्कसिंग दिस लेट अस डिस्कस वन मोर क्वेश्चन. वी हैव टू शो दैट देयर इज नो पॉजिटिव इंटीजर एन फॉर विच रूट एन माइनस वन प्लस रूट एन प्लस वन इज रेशनल. अगेन बिगिनिंग वैसे ही करेंगे जैसे हम इस टाइप के क्वेश्चन की करते हैं दैट दिस इज अ रेशनल नंबर, दिस कैन बी रिटन इन द फॉर्म ऑफ पी बाई क्यू, ऐसा एज्यूम करते हैं. और अगर आपने ऐसा एज्यूम कर लिया तो आप लिख सकते हैं इस नंबर को ए बाई बी वेयर ए एंड बी आर को प्राइम, दैट यू विल राइट. आफ्टर दिस थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, हेयर यू आर एडिंग टू डिफरेंट नंबर्स अंडर रूट. इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे एक बार इन शॉर्ट हम देखते हैं. वी विल जस्ट फाइंड द वैल्यू ऑफ रूट एन माइनस वन एज वेल एज रूट एन प्लस वन. रूट एन माइनस वन प्लस रूट एन प्लस वन इक्वल्स बी अपॉन ए, रेसिप्रोकल हमने किया है. रेसिप्रोकल करने के बाद ऑन रेशनलाइजेशन वी आर गेटिंग द न्यूमरेटर टू बी रूट एन माइनस वन माइनस रूट एन प्लस वन एंड द डिनोमिनेटर इज एन माइनस वन माइनस एन प्लस वन, क्योंकि हमें आइडेंटिटी पता है दैट ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी ऑलवेज इक्वल्स ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर विच इज इक्वल्स बी अपॉन ए. एंड ऑन सॉल्विंग दिस आई एम जस्ट गिविंग यू अ क्लू, इफ यू पीपल विल हैव एनी प्रॉब्लम यू कैन शेयर दैट विद अस. Due to lack of time, we are just summing the same question up here. And करना क्या है आपको, first and second इन दोनों ही equations को add करना. On adding both of these equation, you will be able to find the value of root n minus 1. Then you will subtract both of these equation
सब्ट्रैक्ट करने पर आपके पास रूट एन प्लस वन की वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगी एंड यू विल फाइंड कि ये दोनों ही जो वैल्यूज हैं ये रेशनल हैं। अब देखिए डिफरेंस रूट एन माइनस वन एंड रूट एन प्लस वन का है 2, नॉट रूट एन माइनस वन, ओनली एन प्लस वन एंड एन माइनस वन का विदाउट रूट जो डिफरेंस है वो डिफरेंस है 2। जी मैम, जबकि अगर ये दोनों नंबर्स परफेक्ट स्क्वायर होते तो इनका डिफरेंस 3 या 3 से ज्यादा होगा। जी तो सविता मैम, क्वेश्चन जी बिल्कुल जी मैम, और हम ये क्वेश्चन स्टूडेंट्स पे ही छोड़ देंगे कि वो इसका बिल्कुल सॉल्व करके हमें अपने फीडबैक ज़रूर भेजें मैम। तो सविता मैम, आज के इस सेशन के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया मैम। जी कुसुम जी शुक्रिया, और स्क्रीन पर जो क्वेश्चंस हैं हमारे व्यूअर्स ये भी सॉल्व करें और हमसे डिस्कस करें, शेयर करें। थैंक यू। बिल्कुल मैम, तो स्टूडेंट्स जैसा कि मैम ने बताया कि आप ज़रूर इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और इसको सॉल्व कीजिए और हमारे साथ शेयर कीजिए। और जाते जाते हम आपसे साझा करना चाहते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना एनसीईआरटी के बुक से रिलेटेड। एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक्स फॉर 2023-24 आर अवेलेबल थ्रू आउट द कंट्री एंड दीज टेक्स्ट बुक्स मे बी परचेज डायरेक्टली फ्रॉम एनसीईआरटी सेल काउंटर्स लोकेटेड एट न्यू दिल्ली, अहमदाबाद, बेंगलुरु, कोलकाता एंड गुवाहाटी। These sale counters will be functional on all the weekdays, including gazetted holidays, Saturdays and Sundays from 9:30 a.m. to 6 p.m. And you may also place order for the books online from our website ncertbooks.ncert.gov.in. And these books will be delivered at your doorstep without any charges. Without any delivery charges, and if you want the soft copy of the PDF version, you can also download from the NCERT Diksha and ePathshala website and mobile app. So please visit the website ncert.nic.in to know more about the authorized vendors. तो ये महत्वपूर्ण सूचना थी एनसीईआरटी के बुक्स रिलेटेड कि आपने यदि नहीं परचेज करा तो आप ज़रूर विजिट कीजिए एनसीईआरटी की वेबसाइट पे। और हमारा अगला सत्र होगा कक्षा 9 के विद्यार्थियों के लिए संस्कृत का, और जिसमें आप पढ़ेंगे पाठ 8 जटायु शौर्यम। तो जटायु कौन है, उन्होंने क्या शौर्य का काम किया, क्या साहस का काम करा, उसे जानने के लिए ज़रूर जुड़िए इससे। और हमें दीजिए फिलहाल इजाज़त, नमस्कार।